दोस्तों अभी कुछ ही दिन पहले इटली के बर्गमो एयरपोर्ट पर एक एयरबस A319 टेक ऑफ करने ही वाला था, तभी अचानक से एक 35 साल का आदमी रनवे पर दौड़ पड़ा। और ना तो कोई पैसेंजर था और ना ही कोई एयरपोर्ट स्टाफ। वो कार लेकर आया और सीधा एयरप्लेन की तरफ भागने लगा। सिक्योरिटी गार्ड उसे पकड़ने की कोशिश की बट नाकाम रहे। जैसे ही वो आदमी इंजन के पास पहुंचा, प्लेन का जेट इंजन चालू था और उसकी सक्शन यानी कि हवा खींचने की स्पीड इतनी तेज थी कि वो आदमी को पल भर में अंदर खींच लिया। दोस्तों इतनी स्पीड से खींचा कि पहचानना भी मुश्किल हो गया। कुछ ही पल में उस आदमी की समय लीला खत्म हो गई।